पूरा रेडी हो जहाँकि आम प्राइज। हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय वीडियो। आज मोर आईफोन जाई खराब होता जा सज करने को जीवु तो बर्तमान सकाल सकाल होता मोबाइल मन दुख होता कहीं गाड़ी सज करना फोन सज कर फोन खराब होता मन दुखरे बसती तो फाइनाली मोबाइल सज करा जी सन्ध्या आसिली से समय भितर गाधा पाधा रेडी होकर बाहर गलु ड्यूटी मजे नाम दाखल कलु माने आम साइन करदेकि आम चढ़ीगलु कहीं आम ड्यूटी समय सारा आम साइन फाइन करदेकि आम ड्यूटी पहुँची ड्यूटी थी जब भिडियो कर छुट्टी है सडन बाहरी कहीं आज मोबाइल सज कर मोर टेंशन नहीं थी कहीं मोबाइल मोर खराब हो तो दीदी सेपटे कहीदे कि डोरटा चेक करी टाइट अच्छी कि ना तापर गाड़ी पाख पूरा एक मुहाँ को पलि आसली कहीं आज मो टेंशन मोबाइलटा केमी जमी सज करके आसी घर को आस राकेश को फोन करी से कहले मोर टाइम लगे से समय भितर मो रूपा चेनटा था कि कड़े पकई सफा कर लगे कड़े पकई गरम कलर फाइनाल सफा पूरा रेड होता मुझे फोन धरिकी बाहरी थी कहीं सौम्य को डाकी से फाइनाल आसी जा फाइनाल फोन पर जाइए आम दुकान समय पहुँचला से गाड़ी थोड़े मुझे आगे आगे पलि मोबाइल देखा तो से सहित कथबार्ता है प्राइज मो मन को पसंद आसना मुझे फेरिक आसती छोट दुकान को गली जहाँकि मोर हाफ प्राइज होगा मत कहले तो से मुझे अपेक्षा कली तापर समय फोन खोलबार लगी जहाँकि आम डिस्प्ले पड़ी था फाइनाल खोला खोली कर डिस्प्ले ऑन करगला जहाँकि मो फोन चलला फाइनाल खुशी लगी फाइनाल देखिए मो हाथ में मो फोन जहाँकि सज हो जाए तो वीडियो को मुझे एंड कर रोचे राधे राधे।